देखिपे साई एंटरप्राइजेस आम जो कंपनी अच्छी साई एंटरप्राइजेस एक्वाकल्चर एंड एग्रीकल्चर कंपनी देखते स्ट्रक्चर पूरा करके कौ टाइप प्रोजेक्ट है देखिपे यहाँ आमर भर्जिन प्लास्टिक रही है आप 20 ରୁ 25 इयर्स लास्टिंग रहा देखो मु तार वेट कर देखुची केमी देखो यहाँ मैंने आपंकर सफ्ट रोटा आपंकर देखो बेंड हो भांगन आ गए हार्ड प्लास्टिक आसोटा भांगी जाऊँगी बाहर जो किसी कंपनी आसार ये टाइप करके बाहर जाऊँच आप जापारे किसी वर्ष पर भांगा स्टार्ट हो 2-3 वर्ष पर बट ये 20 ରୁ 25 इयर्स यार लास्टिंग अच्छी कारण यही टाइप मेटेरियल बाकी देखिपे से फिडर अच्छे देखिपे 4 फुट 3 फुट तारीपर ता सहित देखिपे ड्रिंकर भी लगे 2टा लगे ये चंबर आम 2टा लगे जाए यार भी मुझे यूज कर भी मुझे देखे दूसरी आपको देखिए